एक तालाब के पास एक छोटा सा कछुआ रहता था। उसी तालाब के किनारे एक प्यारी चिड़िया घोंसला बनाकर रहती थी। दोनों अच्छे दोस्त थे। चिड़िया आसमान में उड़ती और कछुआ पानी में तैरता। फिर भी उनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। एक साल गर्मी बहुत बढ़ गई और तालाब सूखने लगा। कछुआ उदास हो गया। चिड़िया ने कहा, डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। उसने पास के गांव से लोगों को बुलाया और तालाब की हालत दिखाई। गांव वालों ने तालाब में पानी भरवाया। तालाब फिर से भर गया। कछुआ खुश हो गया और चिड़िया को धन्यवाद दिया। सीख: सच्ची दोस्ती मुश्किल समय में काम आती है।